ऐसा था जो अपनी ताकत के घमंड में छोटे जानवरों को परेशान करता था। वह खासकर चींटियों को कुचल देता और उनकी मेहनतों पर पानी फेर देता। एक दिन हाथी ने चींटियों के बिल को रौंद दिया। यह देखकर चींटियों की रानी बहुत दुखी हुई। उसने हाथी को सबक सिखाने की ठानी। वह अपने साथियों के साथ मिलकर हाथी के कान और सूंड में जा घुसी और उसे काटने लगी। हाथी दर्द से तड़प उठा और मदद के लिए चिल्लाने लगा। उसने चींटियों से माफी मांगी और वादा किया कि अब वह किसी को परेशान नहीं करेगा। चींटी की रानी ने कहा, ताकत और आकार से दोस्ती नहीं होती, बल्कि समझ और सम्मान से होती है। हाथी को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने चींटियों से दोस्ती कर ली। इसके बाद हाथी ने कभी किसी छोटे जानवर को परेशान नहीं किया। चींटियों और हाथियों की दोस्ती गहरी हो गई। हाथी अब चींटियों की रक्षा करता और बदले में चींटियां हाथी को मुसीबतों से